हेलो, गुड मॉर्निंग टू ऑल मॉर्निंग ऑफ सर। यू। गुड गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग, गुड गुड मॉर्निंग सर। मॉर्निंग। एक्सरसाइज 8.4 टुडे इज 20th अगस्त 2020। So students, see here question number second. In this question, write all the trigonometric ratios of angle A in terms of sec A. Means sin A is to be converted into sec A. So sin has a relation with cos and cosec, but we need to transfer it into sec. So we will change it into cos. Sin A is equals to 1 minus cos square A, and cos is the inverse ratio of sec A, so it will become sec square A. We can write here, since cos A is equals to 1 by sec A, take LCM here, so we get sec square A, and it will become sec square a minus 1. Sec square a minus 1, so it will become sec square a minus 1 upon sec a. This sec square a will come out from this square root and will become sec a. Now we have to change cos a into sec, so we know already cos A is equals to 1 upon sec A. This is first, this is second, and third will be tan A. So we have to change this tan A into sec A. And we know the third, second identity, sec square A minus tan square A is equals to 1. So from there, tan A is equals to root over sec square A minus 1. So this is next. यहां देखो, तीन रेशियो को जब हम लोगों ने चेंज कर दिया तो और दो हमें बच गए. If we have changed these three ratio into sec, तो there are two ratios remaining which will be to be changed into sec A. So our fourth ratio will be cosec A. Cosec A is the inverse of sin A. So we can write here sin A. And already we have changed this sin A into sec A. So from here, if we all are given, then you can change this. Reverse this, you get the answer. By reversing it, you get the answer. Or you may do like this. 1 upon ye sin A ko kahan change kar do? Cos A mein. So this will be root over 1 minus cos square A. And 1 upon root over 1 minus 1 by sec square A. When you take LCM, sec A will go in numerator, and in denominator we get root over sec square A minus 1. And the last ratio will be cot A. Cot A can be transferred into tan A.
and tan a means root over sec square minus 1. This will be answer. See all these transformations, and if you have any problem you can ask me. इन ट्रांसफॉर्मेशंस को देखो और कहीं नहीं समझ में आ रहा हो तो आप पूछ सकते हो. ये देख लो, इसमें किसी को प्रॉब्लम है? हाँ बोलो. कौन सा? हेलो, योर साउंड इज नॉट क्लियर. ये जो कॉसेक है ना, तो कॉसेक कैन बी रिटन 1/sin है, क्योंकि साइन ए का इनवर्स होता है कॉसेक, तो 1/sin ए. साइन ए को कॉस में ट्रांसफर करेंगे तो रूट ओवर 1 - cos² a फर्स्ट आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग, और कॉस को सेक में ले जाने के लिए 1/sec² a, क्योंकि कॉस का इनवर्स रेशियो होता है सेक. यहाँ एलसीएम ले लिए, एलसीएम लेंगे तो सेक बाहर आ जाएगा, वो ऊपर चला गया और डिनोमिनेटर में बच जाएगा sec² a - 1. यहाँ थोड़ा सा एलसीएम लिया गया जिसमें से सेक के बाहर आएगा और वो बन जाएगा न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर में sec² a - 1 बच जाएगा. ओके, हैव यू नोटेड इट? नोट कर लिए इसको? हेलो. यस सर. यस सर. यस सर. ओके, क्वेश्चन नंबर सेकेंड क्वेश्चन ऑफ थर्ड. इट इज साइन 25 कॉस 65 डिग्री प्लस कॉस 65 कॉस 25 एंड साइन 65. सी हियर व्हाट शैल वी डू हियर. यहां हम लोग क्या करेंगे कि सारे इधर अगर 25 को चेंज करेंगे तो इधर भी 25 वाले को ही चेंज करेंगे, इधर 65 वाले को चेंज करेंगे तो इधर भी 65 वाले को चेंज करेंगे. तो लेट्स चेंज 65 डिग्री एंगल. ये 65 को अगर चेंज करोगे तो व्हाट कैन वी राइट? कॉस 90 माइनस 25 डिग्री प्लस cos 25 and it can be written sin 90 degree minus 25 degree. We get here sin 25 and cos 90 minus theta sin theta.
plus cos 25 degree and sin 90 minus 25, it will also cos 25 degree. So this first will become sin square 25 degree plus cos square 25 degree. It will become 1. Why? Because first identity says that sin square theta plus cos square theta is equals to 1. In question number 4th, first question of 4th, if you take out common 9, what will remain there? Sec square a minus tan square a, and it is your identity. First question of 4th, 9 into sec square a minus 9 into tan square a. So take out common 9, we get sec square a minus tan square a. So here you get 9 into 1, since sec square a minus tan square a is equals to 1. It is our identity. So answer will be 9. For first question of 4, option B will be correct. In 4th, option B will be correct. Listen me, student. Aditya Gupta, are you listening me? Hello, Aditya Gupta, meri awaaz aa rahi hai beta? हेलो और बेटा जरा ऐसा है ना कि जब भी ज्वाइन करो ना तो ये अपने नाम के आगे क्या क्या लिखे हो, डीजे ये वगैरह वगैरह ये सब मत लिखना, केवल अपना नाम लिखना, ठीक है? अधिक से अधिक तुम यहाँ अपना एडमिशन नंबर लिख लेना, समझ गए? ओके, कल से माने अगले क्लास में इसको चेंज कर लेना। हाँ जी, तो ये देखो, ये क्वेश्चन नंबर 3rd का 2nd और 4th का 1st, ये आ गया समझ में? यस सर। यस सर। ओके, देखो इसमें क्या है ना कि थोड़ा सा आइडेंटिटी पे ही ज्यादा फोकस करना है। वंस यू विल अंडरस्टैंड द आइडेंटिटीज, ये ट्रिगोनोमेट्रिक आइडेंटिटी का थोड़ा सा यूज करना तो फिर आसान हो जाएगा, और फार्मूलाज को बीच बीच में मेमोराइज करते रहोगे। कुछ लोग तो ऐसे हैं, सम स्टूडेंट्स वंस दे लर्न द फार्मूला दे विल नेवर फॉरगेट, बट कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका फार्मूला अभी पढ़े, अभी क्वेश्चन करेंगे भी कल को भूल जाएंगे। तो फॉर देम इट्स माई हम्बल सजेशन कि ऑलवेज लर्न इट, थोड़ा सा इसको बीच बीच में लर्न करते रहो, भूल मत जाओ एकदम से। तो ये क्या होगा कि फिर तुम्हारे लिए सारे क्वेश्चन आसान लगेंगे। सेकेंड क्वेश्चन ऑफ 4th, इट इज 1 प्लस टेन थीटा प्लस सेक थीटा, 1 प्लस टेन थीटा प्लस सेक थीटा इंटू 1 प्लस कॉट थीटा, 1 प्लस कॉट थीटा माइनस कॉसेक थीटा। देखो एक आसान सा तरीका यह होता है ना कि जब कोई भी क्वेश्चन थोड़ा सा इस तरह का हो जिसमें टैन से कॉसेक इस तरह का दिया हुआ हो और कुछ समझ में ना आ रहा हो, तो व्हाट विल यू डू, वहां पे हम लोग क्या करेंगे, वहां सबसे आसान काम है इसको साइन और कॉस में चेंज कर दिया जाए, चेंज द रेशियोज इनटू साइन एंड cos. So how shall we change it? See here, tan theta means sin theta by
cos theta plus sec theta is the inverse ratio of cos, तो ये 1 by cos theta हो जाएगा। ध्यान से देख लो, ये पहले मैंने जो बताया है उसी फार्मूला का हम लोग यूज कर रहे हैं। tan theta का मतलब sin theta by cos theta, sec theta का inverse ratio cos होता है, तो it can be written 1 by cos theta। Here 1 plus cot theta, cot means inverse ratio of tan, तो tan में sin theta by cos है, तो cot theta में cos theta by sin theta यहां लिख देंगे। माइनस cosec इज इनवर्स ऑफ साइन, इट विल बी 1 by sin theta। नाउ टेक एलसीएम ऑफ हियर एंड हियर, इन दोनों का अलग अलग अगर एलसीएम लेते हो तो हियर एलसीएम विल बी cos theta, तो यहाँ क्या मिलेगा cos theta plus sin theta plus 1, और यहाँ अगर एलसीएम लेते हो sin theta तो व्हाट डू यू गेट, sin theta plus cos theta minus 1। अब ध्यान से देखो, ये और ये मल्टीप्लाई में है, तो इसको हम लोग क्या ऐसे लिख सकते हैं, sin theta plus cos theta को एक ब्रैकेट में ले लिया मैंने, प्लस वन को एक ब्रैकेट में, यहाँ एक ब्रैकेट लगाया, और यहाँ पर हमारा हो गया साइन थीटा प्लस कॉस थीटा माइनस वन। सी हियर, यहाँ देखो कुछ पैटर्न दिख रहा है, डेनोमिनेटर में जो है वो रहेंगे, डेनोमिनेटर में दोनों प्रोडक्ट में है, साइन थीटा इंटू कॉस थीटा, दे कैन बी रिटन साइन थीटा इंटू कॉस थीटा। ध्यान से देखो, a प्लस बी ए माइनस बी, अगर हम पूरे इस साइन थीटा प्लस कॉस थीटा को a मान लेते हैं तो ये है a प्लस बी और यहाँ है a माइनस बी, तो इसका फार्मूला होता है a प्लस बी इंटू ए माइनस बी का क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। तो इसका जो फार्मूला होता है यहाँ हम लोग अगर यूज करें, ये देखो, तो ये क्या होगा, साइन थीटा प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस वन स्क्वायर होगा ना। देखो ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, तो दिस कैन बी रिटन ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, एंड डेनोमिनेटर एज इट इज, डेनोमिनेटर विल रिमेन एज इट इज, साइन थीटा इनटू कॉस थीटा। नाउ एक्सपेंड दिस ए प्लस बी होल स्क्वायर, व्हेन यू एक्सपेंड इट यू गेट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी, टू साइन थीटा इनटू कॉस थीटा माइनस वन इज डिवाइडेड बाई साइन थीटा इंटू कॉस थीटा। नाउ सी हियर, दिस इज एन आइडेंटिटी, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा मीन्स वन, इट इज वन प्लस टू साइन थीटा इंटू कॉस थीटा माइनस वन डिवाइडेड बाई साइन थीटा इंटू कॉस थीटा। You may write here the reason, since sin square theta plus cos square theta is equals to 1. This 1 and minus 1 will be cancelled. See, 1 and minus 1 will be cancelled. So we get 2 sin theta into cos theta is divided by sin theta into cos theta. Sin theta plus theta. It will be cancelled. The value will be 2. देखो sin theta cos theta cancel होगा, तो क्या value आएगा 2. And according to this, your answer number C is correct. Which answer will be correct for this question? See, this is a multiple choice question. लेकिन इसका solution इतना लंबा है. Option C is correct. It is a multiple choice question. हालांकि ये multiple choice में आएगा नहीं, क्योंकि इतना सारा करेंगे तो ये तो 3 marks और 4 marks में आना चाहिए, तो 3 or 4 marks में ही आता है ये, इट इज नॉट अ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन।
लेकिन अगर मल्टीपल चॉइस में आ भी गया तो तुम्हें इतना करना पड़ेगा. ओके, नोट इट डाउन, कर लिए इसका. ओके, can I erase it? Yes. Yes, sir. Sir, right side or not? Yes, yes, go ahead. Question number third. Say k plus tan a into 1 minus sin a. Sir, इधर second line में क्या लिखे हैं? Sin square theta plus cos square theta. प्लस टू साइन थीटा कॉस थीटा माइनस वन. इसका एक्सपेंशन है माइनस वन. सी हियर, हियर थ्री रेशियोज आर गिवेन, सेक टेन एंड साइन. तो वी कैन इजीली चेंज दिस सेक एंड टेन इनटू साइन एंड कॉस. अभी अभी जो पिछले में मैंने किया था कि हम क्या करेंगे, सेक और टेन को साइन और कॉस में चेंज कर लेंगे, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या हो रहा है. तो इट कैन बी रिटन वन बाई कॉस ए एंड दिस कैन बी रिटन साइन ए बाई कॉस ए और ये हो गया वन माइनस साइन ए. ये जो ट्रांसफॉर्मेशन हम कर रहे हैं इसका तुम रीजन यहां लिख सकते हो, सिंस सेक ए इज इक्वल्स टू वन अपॉन कॉस ए एंड tan a will be equals to sin a upon cos a. So see here, if you take LCM here cos a, so we get 1 plus sin a and in multiply it is 1 minus sin a. See here, 1 plus sin a and 1 minus sin a, when these two will be multiplied, so we get 1 minus sin square a will be divided by cos a. See here, 1 plus sin a and 1 minus sin a, when you multiply it, what do you get? 1 minus sin square a upon cos a. 1 minus sin square a, already you know it will be cos square a by cos a. We can write here, since 1 minus sin square a is equals to cos square a. So here 1 cos will be cancelled, so final answer will be cos a. स्टूडेंट्स, ये आर यू एबल टू सी द बोर्ड? ये देखो बोर्ड में क्या आप दिख रहा है तुमको? ये सर दिख रहा है सर, अंधेरा हो गया सर, हल्का हल्का दिख रहा है. नो सर, ठीक सर, हल्का हल्का दिख रहा है. ओके, अब देखो सर, दिख रहा है अब. ठीक है सर, सर अब तो और नहीं दिख रहा, उस पे लाइट जा रही है. लाइट सर वहां पे, क्या सर नीचे वाले पे? समझ में
ये मैं बता रहा हूँ ना, इसको यहाँ से मिटा के उधर लिख दे रहा हूँ। पहले वाले का सी यार, यहाँ से जो ये नीचे नहीं दिख रहा है, यहाँ तक तो दिख रहा है ना, यहाँ ये यहाँ तक दिख रहा है, ये दो लाइन नहीं दिख रही है। Now see here, ये 1 minus sin square a can be written cos square a upon cos a. A reason you can write here 1 minus sin square a is equals to cos square a. So finally your answer will be cos a. So option number D is correct for the third. इसके लिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हुआ? डी, ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का डी, फोर्थ के थर्ड का डी है बेटा, फोर्थ के थर्ड का डी लगा दिया सर। ओके, फोर्थ वाला, फोर्थ भी हो गया, कर लिए। ओके ओके ठीक है, वो सही है। जिन लोगों ने कर लिया उनके लिए नो प्रॉब्लम, वो कैरी फॉरवर्ड सॉल्व नेक्स्ट क्वेश्चन। ये बहुत अच्छी बात है, इट इज अ वेरी गुड थिंग कि यू आर ट्राइंग योर सेल्फ एट होम। और एक्सरसाइज इसमें देखो, एग्जांपल्स में जितने क्वेश्चंस दिए हुए हैं इनको भी कर लेना है। एग्जांपल वाले क्वेश्चंस को खुद से पहले करना है, फिर उसके साथ अपने आंसर को मैच कराना है। रिमेम्बर वन थिंग, यहाँ पे देखो सबसे जो एक बात क्या ध्यान रखना है कि जरूरी नहीं कि यहाँ से जैसे मैंने किया है वैसे ही करना है। आइडेंटिटी में एक सबसे बड़ा फायदा यह है कि तुमको जो समझ में आता है फार्मूला लगाओ, सही सही फार्मूला लगाओ, तो थोड़ा लंबा स्टेप जाएगा। हो सकता है कि तुम्हारा स्टेप थोड़ा ज्यादा जाए, या हो सकता है कुछ क्वेश्चन में मेरा स्टेप ज्यादा हो तुम्हारा कम हो। बस सही सही करेक्ट फार्मूला इस्तेमाल करोगे, आंसर विल कम। ठीक है, ओके। सो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। फोर्थ इट इज 1 + 10² a by 1 + cot² a. So it is simple formula. See here, 1 + tan² a means sec square a, and 1 + cot² a means cosec square a. You can write here the region 1 + tan² a is equals to sec square a, and 1 + cot² a is equals to cosec square a. तो हियर sec स्क्वायर, इनवर्स ऑफ sec इज cos एंड इनवर्स ऑफ cosec इज sin, तो दिस इट इज 1 / cosec² है, तो कैन बी रिटन sin स्क्वायर इन न्यूमरेटर। ये डेनोमिनेटर में था, न्यूमरेटर में इसका इनवर्स होगा, और ये न्यूमरेटर में है तो इस डेनोमिनेटर में इट्स इनवर्स। तो sin स्क्वायर / cos² मींस tan स्क्वायर a, सो इट्स आंसर डी इज करेक्ट। जिन लोगों ने पहले से कर लिया वेरी गुड। इसको सर 10 को हम लोग sin / cos में कर दिए हैं, हां 10 और cot को यहां पर ऊपर, हां तो भी होगा, कोई बात नहीं, तो भी यही आंसर आएगा, द सेम आंसर विल कम। ठीक है, वैसे अब देखो यहीं पे अब तुमने sin और cos में इसको चेंज किया, दोनों को एलसीएम लिए होगे, तो तुम्हारा एक दो स्टेप बढ़ गया होगा, बट आंसर तो आया ना। यस सर। और यहाँ मैंने क्या किया कि सीधा फार्मूला लगाया, तो यू आर ऑल्सो करेक्ट एंड माई आंसर इज ऑल्सो करेक्ट। बस यहाँ क्या मैंने बताया कि आप फार्मूला सही सही लगाओ, हो सकता है तुम्हारा दो स्टेप बाद आंसर आएगा, मेरा दो स्टेप पहले आ जाएगा, बट बोथ द आंसर्स विल बी करेक्ट। ओके, तो नोट इट डाउन। सर ये 10 स्क्वायर
हेलो, योर साउंड इज नॉट क्लियर. जो बोल रहा है किसको यहाँ से? सी ये कुछ क्वेश्चन जो है पहले ही कुछ स्टूडेंट्स पूछे थे, जो कि विदाउट आइडेंटिटी वो समझ में नहीं आ सकता था. तो आई हैव नोटेड इट. इसको आज देखो किया जाए. जैसे कि उसमें लगता है कि वो कम्प्लीमेंट्री एंगल का है, बट वो असल में क्या है कि जब तक तुमको ये आइडेंटिटी नहीं आएगा वो समझ में नहीं आएगा. ठीक है, तो देखते हैं उस तरह के क्वेश्चन. यहाँ 1 + 10² सी हियर, 1 + 10² का सीधा सीधा फार्मूला है sec स्क्वायर a अकॉर्डिंग टू सेकेंड आइडेंटिटी, एंड 1 + cot² अकॉर्डिंग टू थर्ड आइडेंटिटी इट विल बी cosec स्क्वायर a. रीजन यहाँ मैंने लिख दिया. अब देखो sec का इनवर्स cos होता है, तो ये ऊपर है तो नीचे cos स्क्वायर a हो जाएगा, और cosec का इनवर्स sin होता है, ये नीचे है तो इसका क्या हो जाएगा, sin ऊपर चला जाएगा, तो sin स्क्वायर a / cos स्क्वायर a बन गया, इट विल इक्वल टू 10 स्क्वायर a. आया समझ में? sec का इनवर्स cos, तो नीचे इनवर्स होता है, नीचे है इसका इनवर्स ऊपर जाएगा, बस वही चीज लिख दिया गया. See here. Two questions of multiple choice are given. 3x is equals to cosec theta and 3/x is equals to cot theta. Then three into x square minus 1/x square will be equals to what? देखो ये 3x is given and 3/x is given, तो what will be the value of this x square minus 1/x square? तो यहाँ से x का value क्या आएगा? What will be the value of x from here? Solution में हम लोग यहाँ से देखो x equal to cosec theta by 3 होगा, तो put here cosec theta by 3 whole square minus, यहां से देखो 1/x will be equals to 1/x equals to what? यहां से देखो 1/x is equals to cot theta by 3, ये 3 इसके नीचे आ जाएगा, तो यहां 1/x के जगह क्या बैठाओगे? cot theta by 3 का whole square. Now solve it. तो you get cosec square theta by 9 minus cot square theta by 9. Take out one common 9, so you get cosec square 9. Theta minus cot square theta, and it is identity. Cosec square one. Theta minus cot square theta is 1, and the answer will be 3/9. Finally, it will be 3/9 is 1/3. Answer will be 1/3. Ek aur hai isi tarah ka question. See here, if 2x is equals to sec a and 2/x is equals to tan a, then 2 into x square minus 1/x square will be equals to what? क्वेश्चन में तो बोला है 1/x², आपने तो लिखा cot theta upon 3. यहां से 1/x का वैल्यू कितना आया? cot theta upon 3, तो इसके जगह बैठा दिया 1/x² माने क्या? 1/x का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर यहां होल स्क्वायर होगा यहां. यस बोलो, क्या बोल रहे हो? यहाँ देखो इट इज 1/x², 1/x² मीन्स 1/x का होल स्क्वायर, तो 1/x का होल स्क्वायर लिखे तो वही आपने स्क्वायर. ये खुद से कर लेना सेकंड वन, दिस वन डू योरसेल्फ.
सेम लाइक दिस, इसी तरह का वो है। ओके हैव यू नोटेड फर्स्ट, ये हो गया ना? यस सर। एक और क्वेश्चन है, ये कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा अपॉन 1 प्लस साइन 90 डिग्री माइनस थीटा प्लस 1 प्लस साइन 90 डिग्री माइनस थीटा बाई कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा। सी यर कॉस 90 माइनस थीटा मीन साइन थीटा एंड यर 1 प्लस कॉस थीटा प्लस 1 प्लस कॉस थीटा बाई साइन थीटा। नाउ टेक एलसीएम, इसका एलसीएम लो तो क्या होगा, साइन थीटा इंटू 1 प्लस कॉस थीटा। इससे जब डिवाइड करोगे इट विल बी कैंसिल, यू गेट साइन स्क्वायर थीटा एंड हियर व्हेन इट विल बी डिवाइडेड इट विल बी कैंसिल, तो 1 प्लस कॉस थीटा होल स्क्वायर। नाउ यू गेट साइन स्क्वायर थीटा प्लस 1 प्लस कॉस स्क्वायर थीटा प्लस 2 कॉस थीटा डिवाइडेड बाई साइन थीटा इंटू 1 प्लस कॉस थीटा। See here, sine square theta plus cos theta, cos square theta will be 1. यहाँ ऊपर देखो साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा विल बी वन, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा प्लस 1 प्लस 2 कॉस थीटा इज डिवाइडेड बाई साइन थीटा इंटू 1 प्लस कॉस थीटा, it will be 2 plus 2 cos theta by sin theta into 1 plus cos theta. Take out common 2, it will be 1 plus cos theta by sin theta into 1 plus cos theta. This will be cancelled, it will be 2 by sin theta. Sin theta ka inverse hota hai cosec theta, it will be cosec theta. Ye proof karna tha. एक और क्वेश्चन होमवर्क में लिख दे रहा हूं यहाँ पे, वेरी लेस टाइम इज देयर, लेस देन 1 मिनट। इफ टेन थीटा प्लस कॉट थीटा इज इक्वल्स टू 5 देन फाइंड टेन स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा। दिख रहा है नहीं दिख रहा है ना, बोर्ड की हालत दिख रहा है सर यहाँ पे। अब वेरी लेस टाइम इज देयर, गिवन है इफ टेन थीटा प्लस कॉट थीटा इज इक्वल्स टू 5 देन टेन स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा विल बी इक्वल्स टू व्हाट।